बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ सूचना नुआ अपडेट पुणी आसूची आउ एक लघुचाप एपटे कमिला शीत बढ़िब कुहुड़ी जनजीवन अस्तव्यस्त गाड़ी चालक सावधान सेपटे 2 डिग्री खसिब पारद पुणी फेरिब शीत हाड़भंगा शीतरे थरिब सारा ओडिशा वृद्ध और शिशु घर बाहर मना पुणी फेरिब कि शीत लघुचाप आनिब कि प्रबल वर्षा कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन आज वीडियो आम जाना। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपड़ देखुं नरसिम्हा क्रिएशंस पेज तेज ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि आपण मैंने आम चैनल में नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता तेज राज्यर प्राय अंचल में सर्वनिम्न तापमात्रा ह्रास पाई गत किछि दिन हेब राज्य में अस्वाभाविक भाव रातिर तापमात्रा वृद्धि पाउथिला दिन तापमात्रा भी बढ़ुथिला। उपकूल ओडिशा सह आभ्यंतरीण उत्तर और पश्चिम ओडिशार प्राय अंचल में राति गरम अनुभूत होता किंतु गत 24 घंटा मध्य प्राय अंचल में सर्वनिम्न तापमात्रा 2 डिग्री पर्यंत तलू खसी संध्या और सकाळु शीत पड़ुचे। भुवनेश्वर पाणीपाग विज्ञान केन्द्र सूचना अनुसार आसंता 24 घंटा मध्य रातिर तापमात्रा 2 डिग्री पर्यंत ह्रास पाइबार संभावना थिबारु इंग्राजी नूआवर्ष अर्थात आज शीत अनुभूत पुणी हेब। कुहुड़ी करुछि अस्तव्यस्त गाड़ी चालकों को सावधान येलो वार्निंग जारी परवर्ती 3 ରୁ 4 दिन पुणी रातिर तापमात्रा वृद्धि पाइब। समतल और पहाड़िया अंचल गुड़िक सर्वनिम्न तापमात्रा 2 डिग्री 3 डिग्री पर्यंत बढ़िबार संभावना रही। तेबे आज उदयगिरी में पारद 6 डिग्री रेकर्ड होता बेले किरई में 7.8 डिग्री और फुलबाणी में 8 डिग्री रेकर्ड होइछे। भुवनेश्वर 16.1 डिग्री और कटक में 15.5 डिग्री को ह्रास पाई। तेबे गतकाली सकाळे गोपालपुर अंचल में घन कुहुड़ी पड़िथिबा कटक पारालाखेमुंडी और भवानीपाटन में हल्का कुहुड़ी दृश्यमान होइथिला। आउ सेपटे आसंता 24 घंटा मध्य गंजाम खोर्धा पुरी कटक केन्द्रापड़ा भद्रक अनुगुल ढेंकानाल कंधमाल गजपति कलाहांडी रायगड़ा बौद्ध और मालकानगिरी जिलार केतेक स्थान में घन कुहुड़ी देखिबार संभावना रही। एणु यह समस्त जिला येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। सतर्क सूचना गाड़ी चालक सावधान। आउ सेपटे डराइलाणी लघुचाप पुणी राज्य में होइपारे प्रबल वर्षा। तेबे एथिला बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं आगको नुआ अपडेट पई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे से पर्यंत मोर होइली जय जगन्नाथ।